खांसी जा ही नहीं रही, अपन ने लियोसाल्बुटामोल वाला कॉम्बिनेशन लिवोलिन प्लस दे दिया, डेक्स्ट्रोमिथासोन वाला एस्कोरिल डी प्लस दे दिया, फिर भी भाई खांसी जाने का नाम नहीं है। तो भाई आप लोग टिक्सिलिक्स जी यूज़ कर सकते हो। ये भाई ग्लिसरॉल सिरप है, वैसे भाई ये पीडियाट्रिक यूज़ है, बाकी अगर कोई एडल्ट पे यूज़ करना चाहता है तो 10 ml करके इसको यूज़ कर सकता है। और भाई मेन सबसे जो फ़ायदेमंद चीज़ इसके अंदर कोई एडेड कलर नहीं है, मिक्स फ्रूट फ्लेवर में मिलती है और अल्कोहल फ्री है भाई। यूनिक चीज़ है भाई, एबट की है, 97-98 कुछ अभी आज की डेट में आती है। आप इसको भाई परचेज़ कर सकते हो भाई, एकदम इथिकल मेडिसिन है और भाई कितनी भी भयंकर खांसी होगी आपकी तो भाई वो ये मिटा देगी। थैंक यू।